Good morning, students. How are you all? Hope you all are fit and fine at your homes. First of all, I would welcome you all in your new class, that is the BSc final year. So due to COVID, we are again starting our online classes by videos. As you all know that in case of the Google Meet, it is not possible to have so much of students to attend the class simultaneously. So I think videos are better, and if you feel some problems in the videos or any queries, you can ask anytime, right? So first of all, we will discuss the syllabus. In case of zoology, there are again two papers, two core courses, the DSC courses, that is the discipline selective courses. The first course is your applied zoology, and the second course which we are going to study is immunology. There are other many courses also available, but we have chosen these two subjects or these two papers because these are more informative, and this would help you in your next classes, that is your MSc classes and also your entrance exams which you will face after your graduation or any other level. So first paper is your applied zoology. For applied zoology, number of books are available in the market. One is the Moderns. This book which I'm going to start today is your Moderns. One more book is also available, that is your Truman. This book is very good. And if you get the Pradeep's book, which I don't have, but maybe it may be available in the market, so you can also buy that book. Pradeep is more explanatory, more detailed, and the diagrams given in Pradeep are accurate, more accurate than any other book, right? So if we talk about these two books, that is the Modern and Truman's book, both are good. Some things, some chapters or some topics are described properly in this book, that is the Moderns, whereas many of the topics are described properly in the Truman's book. So you can take any of the book, but Truman is more explanatory than your Moderns book, right? So you can take any of the book. If you have friend circle, then some students can take the Truman's book, some students can take the Modern book, or some can take the Pradeep's books, and simultaneously you can exchange your books so that you can have the knowledge of all the three books, right? So first of all, we will start with the applied zoology. Let's talk about the syllabus. In theory, the first topic is the introduction of the host parasite relationship. This is entirely new topic for you, and some of the topics you have also studied in case of your skill enhancement courses in the previous year, that is the medical diagnostic, and in your first year also you have studied some of the protozoans, which we are going to again study in detail in this our course, that is the applied zoology. So talking about the first topic, in this topic we will discuss the different types of the host parasite relationship. What is host? What is definitive host? Intermediate host is what? Or the reservoir host is what? Or vector is what? Parasitism, symbiosis, commensalism, reservoir and the zoonosis. These all terms I have also told it you earlier in your previous classes, that whatever is given in your syllabus, you have to do each and everything, because sometimes a detailed question is asked from this. ठीक है, जो डिटेल क्वेश्चन है कई बार वो एज इट इज ही यहां से आ जाता है. फॉर एग्जाम्पल, अभी बीच जो एग्जाम्स हुए पीछे, आपके जो आपके सीनियर्स थे, वहां पे क्वेश्चन आया था, एक्सप्लेन द डिफरेंस बिटवीन सिम्बियोसिस एंड द कमेंसलिज्म. तो दिस इज अ डायरेक्ट क्वेश्चन. जो आपके लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं बच्चों, दीज आर ऑलवेज द डायरेक्ट क्वेश्चन. इफ यू गो थ्रू योर सिलेबस, यू कैन इजिली सॉल्व दिस क्वेश्चन. ठीक है, तो सिलेबस में जो चीजें मेंशन की होती है वो आपने जरूर करनी है. उसके अलावा अगर आप कुछ एक्स्ट्रा पढ़ना चाहते हैं और डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, तो दैट इज अप टू यू, बट सिलेबस यू हैव टू गो थ्रू कंप्लीटली विद डिटेल स्टडी. नेक्स्ट इज योर एपिडेमोलॉजी ऑफ डिजीजेस, इन विच वी विल डिस्कस सम ऑफ द डिजीजेस, दैट इज योर ट्यूबरक्लोसिस एंड टाइफाइड. आई थिंक यू हैव ऑल्सो स्टडीड दी डिजीजेस इन केस ऑफ योर मेडिकल डायग्नोस्टिक इफ यू आर दी जुअलॉजी मेजर स्टूडेंट्स. And if you are minor students, then doesn't matter. We will study these topics in detail in our this book. Next is the Rickettsia and spirochetes. These are the some bacteria which we are going to study. That what is their life cycle, what type of diseases they cause, and what is their epidemiology, and all the things. Next is the parasitic protozoan. Now this parasitic protozoan, a little bit you have studied in your first year. For example, Anatomia histolytica, what it causes, what are its characteristic features, what is its life cycle,
and what disease it cause, treatment, and all the things we are going to study. Next is the plasmodium. Very important question. Plasmodium was asked this year, and it was I think it was of 5 marks. Next is the trypanosoma. ये सारे के सारे पैरासाइट्स आपने जो है वो फर्स्ट ईयर में भी पढ़े हैं और आपने पहले भी अपनी जूनियर क्लासेस में प्लस वन टू में पढ़े होंगे. उसके बाद आगे आपके पैरासिटिक हेलमिंट्स. पैरासिटिक हेलमिंट्स में हम स्टडी करेंगे एनकाइलोस्टोमा ड्यूडिनेल. तो ये जो आपका एनसीलोस्टोमा ड्यूडिनेल है, दिस इज वॉर्म दैट बिलोंग्स टू द राउंड वॉर्म दैट इज योर एस्के हेलमेंथिस. ठीक है, उसमें आपने एस्कैरिस आई थिंक फर्स्ट ईयर में पढ़ा हुआ है. तो एस्कैरिस की तरह ही ये एक राउंड वर्म है. इसका हम डिटेल स्टडी करेंगे. इसमें इसकी मॉर्फोलॉजी, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म, सभी की सभी चीजें आ जाएंगी. ठीक है, तो ये जो आपने जितने भी ये आपके पैरासाइट्स हैं ये अच्छे से हमने पढ़ने हैं बिकॉज इनकी आपको स्लाइड्स भी होंगी. तो अगर आपको थ्योरी क्लियर होगी तो आपको स्लाइड्स आइडेंटिफाई करने में जो है वो ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी. नेक्स्ट इज योर विचरीरिया बैंक्रॉफ्टी. इट कॉजेज एलिफेंटियासिस. वी विल ऑल्सो डिस्कस इट इन डिटेल इन अवर न्यू टॉपिक. नेक्स्ट इज द इंसेक्ट्स ऑफ द इकोनॉमिक इम्पॉर्टेंस. इकोनॉमिक इम्पॉर्टेंस जो इंसेक्ट्स हमें जो है वो अपने फूड ग्रेन्स में या अपने पल्सेस में देखने को मिलेंगे एज अ पेस्ट, हम उन्हीं की इकोनॉमिक इम्पॉर्टेंस स्टडी करते हैं. जैसे आपका हेलिकोवर्पा आर्मीगेरा है, द कॉटल बॉल वॉर्म आ गया, पारेला पपिसिला, देन पैपिली डिमोलिस, द लाइम बटरफ्लाई, कैलोसोब्रोकस काइनेंसिस. आपने सभी के सभी पेस्ट जो है साइटोफिलस ओराइजे जो आपके चावल में जो आपको नजर आते हैं, देन इज ट्राइबुलम कैस्टेनियम, दैट इज जो आपका व्हीट फ्लोर बीटल है, ये सारे के सारे आपने देखे हुए हैं पहले भी. आपने अपने डे टू डे लाइफ में इनको देखते हैं तो इन्हीं के ही डिटेल लाइफ साइकिल और इनके जो भी इनका जो डैमेज है वो कैसे कॉज करते हैं वो सब हम करेंगे. ये वाला टॉपिक भी हमने अच्छे से डिटेल में करना है. इसके डायग्राम्स के ऊपर हमने बहुत फोकस करना है बिकॉज ये पूरा का पूरा टॉपिक एज इट इज हमें प्रैक्टिकल्स में भी आएगा. दैट फर्स्ट इज द व्हाट आर द आइडेंटिफाइंग फीचर्स और हाउ यू कैन आइडेंटिफाई द हेलिकोवर्पा आर्मीगेरा. तो इसमें आपको इसके फोटोग्राफ्स जो है वो आपको देंगे, उसमें आपने उसको आइडेंटिफाई करना है. उसके बाद ये डैमेज कैसे कॉज करेंगे. ठीक है, जैसे आपका हेलिकोवर्पा आर्मीगेरा है वो कॉटन बॉल वर्म है, तो कॉटन को किस तरह से ये डैमेज करता है वो आपको फोटोग्राफ दी जाएगी फाइनल में और आपने उसको आइडेंटिफाई करना है कि ये जो डैमेज है, दिस डैमेज इज बीइंग कॉज बाय हेलिकोवर्पा आर्मीगेरा एंड दिस इज द कॉटन बॉल वर्म. राइट, सो दिस टॉपिक इज टू बी स्टडीड वेरी केयरफुली एंड वी हैव टू टेक केयर ऑफ द pictures and all the development stages of these animals which causes damage to these crops. Next is the insects of the medical importance. First is the Pediculus humanus corporis. So ye wala question, that is the Pediculus humanus corporis, ye bhi aapko abhi piche aapke seniors ko isi time aaya hua tha. To isme iski morphology puchi hui thi, saath mein iska life cycle and what were the different effects, that is what are the different diseases which are caused by the Pediculus humanus corporis or what are the different diseases in which it act as a vector. राइट, तो ये भी हमने जो है, कहने का मतलब ये है कि इस बार जो आपका ये टॉपिक है अप्लाइड जूलॉजी में, इसमें कोई भी चीज ज्यादा आपको अलग से प्रैक्टिकल्स में नहीं है. आपका जो थ्योरी पार्ट है वही प्रैक्टिकल्स में हम परफॉर्म करेंगे, तो आपने बहुत ध्यान से इसको पढ़ना है. नेक्स्ट इज द एनोफिलीज. यू ऑल नो एनोफिलीज, इट कॉजेज मलेरिया. इट इज द मलेरियल पैरासाइट. मलेरिया को जो स्प्रेड करने वाला जो ये आपका ये एनोफिलीज है, इट एक्ट एज अ वेक्टर टू स्प्रेड द मलेरियल पैरासाइट. ठीक है, उसके बाद आगे आपका क्यूलिक्स, दैन डी एडीज, उसके बाद आपका जीनोपसाइला आ गया. नेक्स्ट इज एनिमल हस्बेंड्री. एनिमल हस्बेंड्री में हम थोड़ा सा देखेंगे कि व्हाट हाउ द आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन इज डन इन द कैटल एंड हाउ द अर्ली डेवलपमेंट टेक प्लेस इन द कैटल, हाउ द इंसेमिनेशन इज डन. ये वाला क्वेश्चन भी बच्चा इस बार बिल्कुल एज इट इज आया होता, दैट हाउ व्हाट इज द प्रोसेस ऑफ द आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन ऑफ द कैटल. मैं सारी चीजें इसको आपको बार बार इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि जो चीजें सिलेबस में दी होती हैं बेटा वो एज इट इज ही आपको जो है वो डिटेल में कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं. 5-6 मार्क्स का क्वेश्चन आया था इस बार कि एक्सप्लेन द प्रोसेस ऑफ द आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन. ठीक है, तो ये हमने जो है वो अच्छे से थ्योरी में कर लेना है ताकि हमें प्रैक्टिकल्स में तो हेल्प करेगा ही ये और थ्योरी में भी हमें इसकी हेल्प मिलेगी. नेक्स्ट इज द हाउ द प्यूबर्टी, अर्ली प्यूबर्टी इज इंट्रोड्यूस इन द एनिमल्स एंड हाउ द सिंक्रोनाइजेशन ऑफ द एस्ट्रोसाइकल टेक प्लेस इन कैटल.
ठीक है, जब आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करनी होती है तो उसमें हमें उसका कैटल का जो ईस्टर साइकिल है उसको सिंक्रोनाइज करना पड़ता है, तो वो भी हम देखेंगे हाउ इट टेक्स प्लेस. नेक्स्ट इज द पोल्ट्री. पोल्ट्री यू ऑल नो वट इज पोल्ट्री. तो वट आर द डिफरेंट प्रिंसिपल्स ऑफ द पोल्ट्री, वट आर द डिफरेंट ब्रीड्स ऑफ द पोल्ट्री, देन हाउ द मैनेजमेंट ऑफ द ब्रीडिंग स्टॉक्स एंड द बॉयलर्स दैट टेक्स प्लेस, देन हाउ द प्रोसेसिंग एंड प्रिजर्वेशन ऑफ एग्स. लुक, दिस क्वेश्चन वॉज ऑल्सो आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन दिस इयर, दैट द हाउ इज द प्रोसेसिंग एंड प्रिजर्वेशन ऑफ एग्स दैट टेक्स प्लेस. ये भी आपको 5 मार्क्स का क्वेश्चन आया हुआ था. ठीक है, तो नेक्स्ट इज द फिश टेक्नोलॉजी, दैट वट आर द डिफरेंट जेनेटिक इम्प्रूवमेंट्स विच आर डन इन केस ऑफ द एग्रोकल्चर इंडस्ट्रीज, हाउ द इंड्यूस ब्रीडिंग इज डन एंड हाउ द ट्रांसपोर्टेशन ऑफ द फिश सीड इज डन. नाउ लेट मी टेल यू दैट फिश एक्वेरियम फिश कीपिंग इज वन ऑफ योर पेपर विच इज देयर इन योर स्किल एनहांसमेंट कोर्सेज. सो ये फिश टेक्नोलॉजी जो है वहां पर भी आप पढ़ेंगे, लेकिन बाकी जो बच्चे जो माइनर के बच्चे वो इसमें भी इसको जो है वो अच्छे से पढ़ लेंगे. ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट योर सिलेबस, दैट इज योर अप्लाइड जूलॉजी. बच्चों एक चीज मैं आपको अभी बता देती हूँ कि ये ऐसा पेपर नहीं है कि आपने पेपर से 2 दिन पहले पढ़ा और आपको सारा नॉलेज आएगा, ऐसा कभी भी नहीं होगा. वाई? बिकॉज दिस पेपर इंक्लूड्स अ लॉट ऑफ डाटा. ठीक है, ये इससे लिंक्ड नहीं है, ये इससे लिंक्ड नहीं है. एंटमीबा प्लाज्मोडियम से लिंक्ड नहीं है, प्लाज्मोडियम एंटमीबा से लिंक्ड नहीं है. द ओनली कॉमन थिंग इज दैट बोथ आर द प्रोटोजोन्स, बट द लाइफ साइकिल इज एंटायरली डिफरेंट, द डिजीजेस विच दे कॉज इज एंटायरली डिफरेंट, देयर मोड ऑफ ट्रांसमिशन इज एंटायरली डिफरेंट. सो आपको करना क्या है, आपको साथ के साथ ही ये सारी की सारी चीजें लर्न करनी होंगी. आप ऐसा नहीं कर सकते कि पेपर से पिछले दिन पढ़ेंगे तो आपका ब्लैंक हो जाएंगे, जीरो हो जाएगा और आपको कोई भी इसमें अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे. अप्लाइड जूलॉजी ऐसा पेपर है, चाहे आप बाद में कोई भी पेपर दें, चाहे पीजीटी देते हैं, चाहे आप पीजीटी देते हैं, कॉलेज कैडेट देते हैं, चाहे आप अपना नेट सेट या और भी एचएस से लेके आप कोई भी एग्जाम देते हैं, अप्लाइड जूलॉजी में से बहुत ज्यादा क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं. ठीक है, तो हमने इसको सिंसियरली पढ़ना है. और एक और बात बेटा, इस बार आपको पता है आप फाइनल ईयर में हैं, तो आपको एग्जाम्स जो है वो देने ही पड़ेंगे. तो आप ऐसा बिल्कुल मत सोचना, कोरोना हो चाहे ना हो, जो भी बच्चे फाइनल ईयर के हैं वो बिना एग्जाम्स के प्रमोट नहीं हुए, बिकॉज दिस योर फाइनल क्लास, दिस इज योर लास्ट क्लास एंड यू विल नॉट बी प्रमोटेड. सो इट इज बेटर दैट यू स्टार्ट स्टडिंग राइट फ्रॉम द बिगिनिंग. इस बार भी बच्चों ने सोचा था, फाइनल वालों ने जब 10th और प्लस 2 के लिए कहा, सीबीएसई ने और एचपी हमारे गवर्नमेंट ने कह दिया था कि प्रमोट कर देंगे, तो बच्चे ये मान के बैठ गए थे कि हम भी प्रमोट हो जाएंगे. तो बेटा आप ऐसे बिल्कुल मत सोचना, कॉलेज में फाइनल ईयर कभी भी प्रमोट नहीं होगी, चाहे कोई भी सिचुएशन आ जाए. ठीक है, तो आपने पिछले 2 साल जो किया उसको आप पीछे छोड़ दीजिए, आपने पढ़ा नहीं पढ़ा वो आप पीछे रहने दीजिए. ठीक है, आप प्रमोट हो जाएंगे सभी के सभी. जिन्होंने एमटीटी नहीं दिया है वो प्रमोट नहीं होंगे, उनका रिजल्ट नहीं आएगा, सिर्फ उन्हीं बच्चों का रिजल्ट आएगा जिन्होंने अपना मिड टर्म जो है वो दिया हुआ है. ठीक है, तो हम आज ये चीज अपने माइंड में अभी बिठा लेंगे कि हमने अच्छे से तैयारी करनी है, अच्छे से पढ़ना है. क्यों? इसलिए नहीं कि हमने बीएससी में पास होना है, हमने इसलिए अच्छे से पढ़ना है क्योंकि आगे हमने एंट्रेंस देने हैं बहुत सारे. ठीक है, अगर हमने आगे अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करनी है तो हमें बहुत सारे एंट्रेंस देने हैं, चाहे वो एमएससी का हो, चाहे बीएड का हो, चाहे और कोई जॉब का एंट्रेंस हो, तो उस एंट्रेंस में हमें यही सारी चीजें काम आने वाली है. सो वी हैव टू बी वेरी केयरफुल, वी हैव टू बी वेरी अटेंटिव ड्यूरिंग अवर स्टडीज एंड वी हैव टू लर्न ऑल द थिंग्स बाय हार्ट. हमें अच्छे से लर्न करना है, नॉट जस्ट टू गेट पास इन योर एग्जामिनेशन बट टू हैव नॉलेज. ओके, सो ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू. सो लेट्स स्टार्ट विद अवर फर्स्ट टॉपिक ऑफ द अप्लाइड जूलॉजी, दैट इज द इंट्रोडक्शन टू द हॉस्ट पैरासाइट. मैं आपको बता देती हूँ कि ये वाला टॉपिक जो है आपका, दैट इज द फर्स्ट टॉपिक, ये टॉपिक आपकी ट्रूमेंस की बुक में जो है वो डिटेल में नहीं दिया हुआ है, शॉर्ट में दिया हुआ है. बाकी टॉपिक्स जो है वो ट्रूमेंस की बुक में जो है वो काफी डिटेल्स में और काफी अच्छे से दी हुई है. ठीक है, तो ये चीजें आपने कुछ चीजें जो है वो ध्यान में रखनी है. कुछ टॉपिक्स आप प्रदीप में तो सब कुछ दिया होगा अगर आपको मिल जाती है बुक, क्योंकि मैंने प्रदीप की बुक देखी नहीं अभी तक मार्केट में, हमें मिली नहीं. तो फिलहाल आप जो है इन्हीं दोनों बुक्स को ले लीजिए जो आपको बुक बेटर लगती है. कोशिश करिए कि ट्रूमेंस की बुक लेंगे आप.
जो 2 महीने की बुक में नहीं दिया होगा, जैसे ये वाला टॉपिक है, तो मैं आपको इसका पीडीएफ सेंड कर दूंगी सो दैट यू कैन लर्न इट. नाउ व्हाट इज होस्ट. होस्ट ये वर्ड हमने बहुत बार सुना हुआ है. होस्ट अगर हम मेडिकल लाइन की या बायोलॉजी की बात करें, इट इज एन ऑर्गेनिज्म विच हार्बर्स अनदर ऑर्गेनिज्म. होस्ट इज लार्जर इन साइज. एक बड़ा ऑर्गेनिज्म जो है जब एक छोटे ऑर्गेनिज्म को अपने साथ रहने देता है, इट अलाउज इट टू स्टे विद इट, और इट द स्मॉलर ऑर्गेनिज्म दैट इट सेल्फ स्टार्ट स्टेइंग विद द लार्जर एनिमल. सो द लार्जर एनिमल विच मे बी बेनिफिटेड और मे नॉट बी बेनिफिटेड, इट इज कॉल्ड एज द होस्ट. ठीक है, द बोथ ऑफ द टू एनिमल्स दैट इज द लार्जर एंड द स्मॉलर वन, दे लिव मे बी इन अ म्यूचुअलिस्टिक बिहेवियर और दे कैन लिव इन अ कमेंसल रिलेशनशिप और एनी अदर रिलेशनशिप. सो द लार्जर एनिमल विच provide shelter or food or protection to the smaller animal is called as the host, whereas the smaller animal which derives its nutrition or shelter or protection from this larger animal is what your parasite or a commensal or a mutualistic organism. Now let's us discuss about the characteristic of the host. So the host that I have told you earlier that it provides nourishment or shelter or both to the smaller organism. The partner that is your host is always a larger organism than its partner, right? Now in case of the animals, अगर हम animals की बात करें बेटा, तो बहुत सारे ऐसे parasitic worms होते हैं. अगर हमने जो है ascaris पढ़ लिया है, हमें पता है, हमने tapeworm पढ़ लिया है first year में. So we all know that these are the parasitic worms which live in the within the body of the organism. ठीक है, आपके intestinal tract में या आपके pig में जो है वो हमें tapeworm हमने देखा था. तो ये ऐसे organism है जो कि पूरे के पूरे आपके इंटेस्टाइनल ट्रैक में जो है वो रहते हैं. ऐसे ही कुछ बहुत छोटे पैरासाइट्स होते हैं, जैसे कि आपके बैक्टीरिया एंड वायरस है, वो इतने छोटे हैं कि दे कैन लिव विद इन द सेल. ठीक है, जो आपके वर्म्स हैं वो बड़े हैं, सो दे लिव विद इन द बॉडी कैविटी सच एज योर इंटेस्टाइनल ट्रैक. व्हेयरएज द वायरसेस एंड बैक्टीरिया दे आर टू स्मॉल दैट दे कैन लिव इन टू द सेल्स ऑफ द ऑर्गेनिज्म. And sometimes these bacteria and virus they live when they live in the within the cells of the organism, they may also be beneficial, such as the nitrogen fixing bacteria. You all know that deep in the roots of the leguminous plants, the nitrogen fixing bacteria are present, which live in a mutualistic behavior with the plants. Now the host range. What is the host range? Host range क्या होता है कि होस्ट रेंज आप ये समझिए, जैसे अभी कोरोना आया था तो कुछ जो होस्ट हैं, जब हमें कोरोना हुआ या जब बाकी लोगों को कोरोना हुआ सबको, तो क्या हुआ कि कुछ जो लोग हैं उनको कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ा इसका, जबकि कुछ लोग जो थे वो काफी बीमार हुए और बहुत सारे लोगों की जो थी वो डेथ भी हो गई. सो होस्ट रेंज. सो व्हाट इज होस्ट रेंज? इट इज अ कलेक्शन ऑफ होस्ट दैट एन ऑर्गेनिज्म यूज्ड एज अ पार्टनर. बहुत सारे होस्ट, कोरोना जो था वो ह्यूमंस को भी हुआ, कुछ पेट्स में भी हमें देखने को मिला. हमने देखा, हमने ये चीजें ऑब्जर्व की कि एनिमल पेट जो है, चाहे वो आपके आपके डॉग्स हैं, चाहे कैट्स हैं, इवन टाइगर्स में भी जो है, लॉयंस हैं, उनमें भी हमें ये जो कोरोना था वो देखने को मिला, COVID-19. सो दिस इज द होस्ट रेंज. ठीक है, नाउ जो आपका ये होस्ट है वो कितना आपको अफेक्ट करेगा, दैट डिपेंड अपॉन योर इम्यून सिस्टम. ठीक है, तो इम्यून सिस्टम आपका कितना स्ट्रांग है, कितना वीक है, वो चीजें बहुत मैटर की कि किसको जो है किस इंटेंसिटी से इस COVID-19 ने या कोई भी और जो आपका पैथोजन है वो आपको डिजीज किस लेवल तक करेगा. ठीक है, तो हम डिटेल में इम्यून सिस्टम के बारे में इम्यूनोलॉजी में पढ़ेंगे, विच इज अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक विच वी विल स्टार्ट लेटर ऑन. नाउ the host may be primary or secondary or the reservoir host. A primary host, it is also called as definitive host. Secondary host is also called as the intermediate, and the reservoir host is one another type of the host. Now what are these? We will discuss in detail in the next part of this chapter. Now next is the vector. Vector host are also host which may be biological or the mechanical nature. Vectors are those which transmit the disease from one host to the another. Now host vectors, वो पहले ही आपको बता दिए हैं हमने. Now the next is the types of the host.
Now the first type of the host is the primary host. Primary host, or we also called it as the definitive host. Now what is a primary or the definitive host? Very important. आपने ये बहुत ध्यान से करना है क्योंकि बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं. अभी भी पेपर में एक क्वेश्चन आया था एमसीक्यू, उसमें बच्चों ने, बहुत सारे बच्चों ने गलत जवाब दिया हुआ था. तो हमें ये छोटे छोटे टर्म्स जो है वो क्लियर होने चाहिए. What is primary host? Primary host is a host in which the parasite or the other organism that get sexually mature, जहां पर जिस होस्ट में, चाहे एक ऑर्गेनिज्म जो आपका एक पैरासाइट है, आपके उसके दो होस्ट हो, तीन होस्ट हो, चार होस्ट हो, लेकिन जिस वाले होस्ट में वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन परफॉर्म करेगा, वो सेक्सुअली मेच्योर होगा, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा, ओनली दैट होस्ट इज कॉल्ड एज द primary host or the definitive host, right? So make it very clear that the primary host or the definitive host is concerned with the sexual reproduction, where the sexual reproduction takes place. That means where the parasite gets your sexually maturation. For example, is the man act as a primary host for the Wuchereria, and in case of the malaria, the female anopheles that acts as the primary host. The malarial parasite is the plasmodium. Wuchereria जो है, filarial worm जो आपका Wuchereria, जिसका life cycle आपको detail में बाद में आएगा, इसके case में man primary host है, because man में उसकी sexual production होती है and it is sexually mature. Whereas in case of the plasmodium, which is the malarial parasite, the female anopheles is the primary host, whereas the man is the secondary host. हमको मलेरिया होता है लेकिन हम जो है, हम primary host नहीं है. The primary host is the female anopheles, where the parasite that gets sexually matured and where the sexual reproduction that takes place. And many other examples we will study in detail in our this book. So this is the tabular form where the both the things are being explained, that why the malarial parasite plasmodium is the primary host, because here the gamete formation takes place within the female anopheles and the sexual reproduction takes place. One more example is the schistosoma, that is the blood fluke in which the human that act as the primary host. Now what is the secondary host? Secondary host or the intermediate host is that in which the asexual reproduction that takes place, in which the larval stages or the immature stages or the asexual stages of the parasite that takes place. ठीक है, यहां पे sexual reproduction नहीं होगी, और कोई और तरह की sexual reproduction है, जैसे spore formation है, या कुछ और तरह की budding है, या आपका और बहुत तरह की आपकी जो sexual asexual reproductions जो stages वहां पे मिलेंगी, चाहे वो आपके larval stages हो, वो जिस host में होंगी वो आपका कौन सा होगा, इंटरमीडिएट और दी सेकेंडरी होस्ट. फॉर एग्जाम्पल, अगेन मलेरियल पैरासाइट की बात करें, इन केस ऑफ द मलेरियल पैरासाइट दैट इज द प्लाज्मोडियम, मैन इज योर सेकेंडरी होस्ट, बिकॉज द प्लाज्मोडियम दैट एंटर्स इन टू द मैन एंड इट मल्टीप्लाइड सेक्शुअली बाय मल्टीफिजन, डिवाइड करेगा, उसके बाद आरबीसी में डिवाइड करेगा. ठीक है, आरबीसी और आपके लिवर सेल्स में डिवाइड करेगा, इसलिए जो मैन है दैट इज योर सेकेंडरी होस्ट. अगेन सिस्टोसोमा जो है उसके लिए मैन प्राइमरी होस्ट है, क्योंकि मैन में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है, हमने ऊपर पढ़ा. एंड वेरियस टाइप्स ऑफ स्नेल्स, जो स्नेल्स आपके फ्रेश वाटर स्नेल्स हैं, दे एक्ट एज द सेकेंडरी होस्ट और द इंटरमीडिएट होस्ट. सो दिस फ्रेश वाटर स्नेल्स, they act as the secondary host or the intermediate host for the schistosoma. Why? Because the larval stages, ठीक है, जो larval stages है, जैसे कि Miracidia, Cercaria और भी बहुत सारी larval stages जो हमें बाकी parasites में देखने को मिलती है, ये जो है वो इस snail में हो रही है. That means only the larval stages are there. These are the larval stages are the इमेच्योर स्टेजेस. ठीक है, लार्वा जो होता है वो इमेच्योर होता है, एडल्ट नहीं होता है. तो जो इमेच्योर स्टेजेस जिस वाले होस्ट में होंगी, वो होस्ट दैट विल एक्ट एज योर सेकेंडरी और द इंटरमीडिएट होस्ट. नाउ द नेक्स्ट इज योर रिजर्वर और द टेम्परेरी होस्ट. नाउ द रिजर्वर होस्ट इज व्हाट, जो रिजर्व करके रखेगा. ठीक है, जो एक सॉर्ट ऑफ रिजर्व जो है वो उसमें आपका पैरासाइट रहेगा, और
वो इन्फेक्टिव स्टेज को जो है वो रिजर्व करके रखता है. जब आपका मेन होस्ट अवेलेबल नहीं होता है तब ये आपका रिजर्वर होस्ट जो होता है वो एज अ टेम्पररी होस्ट एक्ट करता है एंड इट कीप द पैरासाइट इन अ रिजर्व फॉर्म. ठीक है, लेकिन इसको खुद को डिजीज नहीं होता है. ठीक है, इट डू नॉट सफर फ्रॉम द डिजीज विच इज बींग कॉज बाय द रिस्पेक्टिव पैरासाइट. फॉर एग्जाम्पल इज योर मंकी. द मंकी दे एक्ट एज अ रिजर्वर होस्ट ऑफ द प्लाज्मोडियम वाइवेक्स. प्लाज्मोडियम जो है वो मंकी में ट्रांसमिट हो जाता है बाय द फीमेल एनोफिलीज, बट द मंकी दैट नेवर सफर फ्रॉम मलेरिया ऑल्दो इट एक्ट एज अ रिजर्वॉयर. ठीक है, अगर वही एनोफिलीज मंकी अगर कोई एनोफिलीज जो है मंकी को बाइट करती है उसके बाद हमें बाइट करती है और इस मंकी को अगर आपका मलेरिया है तो इसके ब्लड के थ्रू वो हम तक पहुंच जाता है. ठीक है, लाइक मंकी दैट इट डू नॉट सफर फ्रॉम द मलेरिया. अनदर एग्जांपल्स आर आल्सो गिवन इन योर लाइफ साइकिल वन मोर योर बुक. वन मोर थिंग, ये जो टेम्पररी होस्ट या रिजर्वर होस्ट होता है इट इज नॉट नेसेसरी. ये जरूरी नहीं है. अगर ये नहीं भी होगा तब भी आपका जो पैरासाइट है वो सर्वाइव करेगा और उसका लाइफ साइकिल जो है वो कंप्लीट होगा. बट द प्राइमरी एंड द सेकेंडरी होस्ट, जो प्राइमरी होस्ट और जो सेकेंडरी होस्ट होता है और योर प्राइमरी एंड द इंटरमीडिएट होस्ट, दीज टू आर रिक्वायर्ड फॉर द कंप्लीशन ऑफ द लाइफ साइकिल ऑफ द पैरासाइट. कोई भी पैरासाइट है उसको अपना वो वाला भी होस्ट चाहिए जिसमें उसकी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो, उसको अपना वो वाला भी होस्ट चाहिए जिसमें उसकी असेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो. अगर इन दोनों में से किसी एक तक वो नहीं पहुंच पाता है तो कई बार वो अपने रिजर्वर होस्ट तक पहुंच जाता है और वहां पर तब तक रहेगा जब तक उसे जो है वो अपना होस्ट जो है जो उसका रिक्वायर्ड होस्ट है जिसमें उसकी नेक्स्ट स्टेज आनी है वो नहीं मिलता है. ठीक है, तो ये जो रिजर्वर होस्ट है इट इज नॉट नेसेसरी needed by the parasite to complete its life cycle. ठीक है, ये नहीं भी होगा तब भी चलेगा, लेकिन primary और secondary host are important to complete the life cycle of the parasite. Now ये animal reservoirs बताए हैं. human that also act as a reservoir of the polio or the smallpox. And अब ह्यूमन कैसे ये एक्ट करेंगे पोलियो का, जैसे कई ऑर्गेनिज्म जो है, कई ह्यूमन जो है, मान लीजिए कि उसको खुद को पोलियो नहीं है, खुद को पोलियो नहीं होता है, लेकिन वो अपने आप जो है वो पोलियो का एक रिजर्वर एक्ट करता है. ठीक है, ऐसे ही एनिमल रिजर्वर्स की बात करें, कुछ सम ऑफ द ज़ू प्लैंकटन्स एंड द सेलफिशेस दे एक्ट एज अ रिजर्वर ऑफ द विब्रो कॉलरा विच कॉज यू कॉलरा. ऐसे ही कुछ और एनिमल्स हैं जैसे जो डॉग्स हैं, उनको खुद को रेबीज नहीं होता है, दे एक्ट एज द वो जो रेबीज है वो डॉग को उतना इन्फेक्ट नहीं करेगा, लेकिन हमें जो है वो उसका इन्फेक्शन जो है वो ज्यादा होता है. ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे ऐसे डिजीजेस हैं जो यहां पर एनिमल्स जो है वो रिजर्वर एक्ट करते हैं, उनको खुद को वो डिजीज इतना इन्फेक्ट नहीं करता है या नहीं होता है, बट इफ दे एक्ट एज द रिजर्वर्स एंड दे कैन ट्रांसमिट द डिजीजेस टू द अदर एनिमल्स. नाउ द कैरियर होस्ट और द वैक्टर होस्ट. नाउ द कैरियर मीन्स वो होस्ट, वो वाला वैक्टर, वो वाला होस्ट विच ट्रांसफर द इन्फेक्टिव स्टेज, जो एक होस्ट से दूसरे होस्ट तक जो है इन्फेक्टिव स्टेज को पहुंचाता है. ये भी दो तरह के होते हैं, मैकेनिकल वैक्टर्स एंड द बायोलॉजिकल वैक्टर्स. मैकेनिकल वैक्टर्स की बात करें तो जहां पर इन्फेक्टिव स्टेज जो है वो ट्रांसमिट होगी पैरासाइट के थ्रू, बट यहां पर पैरासाइट के अंदर उसकी कोई पैरासाइट की कोई भी डेवलपमेंट स्टेज जो है वो वैक्टर के अंदर नहीं होगी. जैसे हाउसफ्लाई, यू ऑल नो हाउसफ्लाई दे स्प्रेड नंबर ऑफ डिजीजेस, बहुत सारे डिजीजेस हाउसफ्लाई जो वो स्प्रेड करते हैं एंड दे एक्ट एज द वेक्टर्स फॉर मेनी ऑफ द डिजीज सच एज योर एंटमीबा एंड मेनी अदर डिजीजेस. सो व्हाट हैपेंस, हाउसफ्लाई के अंदर ये एंटमीबा चला तो गया है लेकिन इसकी कोई भी जलपन स्टेज जो वो हाउसफ्लाई में नहीं हो रही है, या कॉकरोचेज में जो है वो उसकी कोई भी जलपन स्टेज नहीं हो रही है, वो एज इट इज ही जो है वो वहां पर प्रेजेंट है एंड इट इज रिलीज्ड आउट थ्रू द फेसेस. ऐसे जो आपका नेक्स्ट वेक्टर है दैट इज द बायोलॉजिकल वेक्टर. बायोलॉजिकल वेक्टर इज व्हाट, जहां पर जो वेक्टर ऑर्गेनिज्म है वहां पर इन्फेक्टिव स्टेज का वो ट्रांसफर तो करे ही का ही, लेकिन पैरासाइट की कुछ डेवलपमेंट स्टेजेस उसके अंदर भी होती है. ठीक है, अगर आपको ध्यान हो, आपने पहले भी जूनियर क्लासेस पढ़ा हुआ एनाफिलीज, अभी मैंने यहां पर बताया भी आपको एनाफिलीज दैट एक्ट एज द वेक्टर. एनाफिलीज जो है वो प्लाज्मोडियम को ट्रांसफर भी करती है. ठीक है, उसमें उसकी स्टेज तो हो ही रही है, उसकी वो प्राइमरी, उसमें वो उसका प्राइमरी होस्ट भी है और वो एज अ वेक्टर भी एक्ट कर रहा है. वेक्टर किसके लिए एक्ट कर रहा है, हमारे लिए एक्ट कर रहा है ना, कि प्लाज्मोडियम की जो लाइफ साइकिल है वो कंप्लीट होने के लिए
आपका एनोफिलीज चाहिए चाहिए क्योंकि प्लाज्मोडियम की सेक्सुअल फेज उसमें हो रही है, लेकिन वो हमारे लिए फैक्टर एक्ट कर रही है, एनोफिलीज के थ्रू ही हमें जो है वो मलेरिया हो रहा है, ठीक है। अनदर एग्जांपल इज योर ट्रिपैनोसोमा गिबोन्से, इट इज बीइंग ट्रांसमिटेड बाय अ बायोलॉजिकल फैक्टर सच एज दी योर सैक्सीफ्लाई। सो इन केस ऑफ द बायोलॉजिकल फैक्टर्स सम डेवलपिंग स्टेजेस ऑफ द पैरासाइट दे आर अकर इन केस ऑफ योर पैरासाइट्स, ठीक है। ये पैरासाइट में कुछ डेवलपमेंट स्टेजेस देखने को मिलेगी, जबकि मैकेनिकल वेक्टर्स में कोई भी उसकी जो डेवलपमेंट है वो नहीं होती है। नेक्स्ट इज दी पैराटेनिक और द ट्रांसपोर्ट होस्ट, ये बिल्कुल आपके इंटरमीडिएट होस्ट के जैसे ही होते हैं, लेकिन यहां पर भी कोई भी पैरासाइट की डेवलपमेंट स्टेज जो है वो आपके होस्ट में, ये वाला होस्ट जो आपका ट्रांसपोर्ट होस्ट है, इसमें नहीं होती है, ठीक है। सो दे एक्ट एज अ डंप, ये डंप की तरह एक्ट करते हैं, जहां पे वो एक ब्रिज की तरह फॉर्म करें प्रेजेंट होंगे बिटवीन द प्राइमरी एंड द सेकेंडरी होस्ट, प्राइमरी और सेकेंडरी होस्ट के बीच में जो एक सॉर्ट ऑफ ब्रिज ये जो है वो बनाते हैं, राइट। सो द पैराटेनिक होस्ट दे एक्ट एज अ ब्रिज बिटवीन द प्राइमरी एंड द सेकेंडरी होस्ट, ठीक है। अगर प्राइमरी सेकेंडरी होस्ट आपका अवेलेबल नहीं है तो ये पैराटेनिक होस्ट जो है इट सर्व्स एज अ डंप वेयर द इमेच्योर स्टेजेस दे अंडरगो विद इन दिस होस्ट। देयर सम एग्जांपल आर गिवन हियर इन योर बुक, फॉर एग्जांपल दिस इज द स्कर्जेबिग्लायस नेसिकोला, ये जो है इट कॉजेज सम डिजीज इन द वीजल्स, वीजल्स पता है आपको, जो आपका नेवला होता है उसमें जो है एक डिजीज कॉज करता है, एंड इट एक्ट एज अ डेफिनेटिव होस्ट, जो वीजल्स हैं दे एक्ट एज अ डेफिनेटिव होस्ट। द स्लज, स्लज पता है आपको, स्लजेस क्या होते हैं, दे एक्ट एज द इंटरमीडिएट होस्ट, ठीक है। तो अगर स्लज जो इंटरमीडिएट होस्ट है या सेकेंडरी होस्ट है और द डेफिनेटिव होस्ट दैट इज द वीजल दैट इज नॉट अवेलेबल टू दिस दिस पैरासाइट दैट इज द नेमेटोडिक पैरासाइट, देन इट कैन गो टू द पैराटेनिक होस्ट दैट इज द श्रू एंड द रोडेंट्स। श्रू और रोडेंट्स जो है वो आपके पैराटेनिक होस्ट जो है वो एज अ पैराटेनिक होस्ट इसके लिए एक्ट करते हैं। ऐसे कुछ हमारे पास और एग्जाम्पल्स भी हैं इसके, वो आपने बुक में दिए हुए हैं, यू कैन गो थ्रू देम। एंड नाउ द लास्ट टाइप ऑफ होस्ट इज द डेड एंड होस्ट। नाउ द व्हाट इज डेड एंड होस्ट, कि इस होस्ट में अगर कोई भी आपका जो है वो पैरासाइट आ जाता है तो उसके बाद उसका लाइफ साइकिल जो है वो कंप्लीट नहीं होता है, इट कम्स टू एंड डेड एंड, ठीक है। तो उसके साथ उसका लाइफ साइकिल जो है वो खत्म हो जाता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल योर वेस्ट नाइल वायरस, सो इन केस ऑफ द वेस्ट नाइल वायरस द ह्यूमन एंड द हॉर्सेस दे एक्ट एज द डेड एंड हॉर्सेस। तो डेड एंड जो है मींस कि अगर यहां पर जो वायरस है, ये जो वेस्ट नाइल वायरस, इफ इट रीचेस द ह्यूमन और द हॉर्सेस इट विल नॉट फर्दर बी ट्रांसमिटेड टू द डेफिनेटिव होस्ट, या जो इसका सेकेंडरी होस्ट होगा उस तक नहीं पहुंचेगा। अगर एक बार इन होस्ट के अंदर, जैसे ये ह्यूमंस और हॉर्सेस के अंदर अगर वेस्ट नाइल वायरस आ गया तो ये आगे ट्रांसमिट नहीं होगा, ठीक है। सो जो आगे ट्रांसमिट नहीं होगा मींस कि इस वायरस का यहां पे कंप्लीट डेड एंड हो गया। अदरवाइज हम नॉर्मली बात करें, सो द नॉर्मल लाइफ साइकिल ऑफ दिस वेस्ट नाइल वायरस दैट टेक्स प्लेस बिटवीन द मॉस्किटोज एंड द बर्ड्स, मॉस्किटो और बर्ड्स में होता है, लेकिन एक्सीडेंटली इफ इट रीचेस द ह्यूमंस और द हॉर्सेस देन द लाइफ साइकिल इज कंप्लीटली फिनिश्ड ओवर दिस, ठीक है। सो दीज आर द सम ऑफ द एग्जांपल्स ऑफ द टाइप्स ऑफ द हॉस्ट व्हिच वी विल डिस्कस लेटर ऑन इन अवर बुक। सो आई थिंक टुडे दिस इज इनफ, सो इन अवर नेक्स्ट टॉपिक वी विल स्टार्ट विद द होस्ट इंटरडिपेंडेंस, दैट हाउ द होस्ट the different hosts they are interdependent upon each other for the completion of the life cycle of the parasite. So that's all for students, thank you.